हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हम अपनी शॉप पर। तो गाइस मौसम भी एकदम गरम गरम हो रहा था। तो गाइस देख सकते हैं काम वगैरह भी करना, तो बहुत ज़्यादा गर्मी वगैरह हो रही थी। पसीने वगैरह फुल निकल रहे थे, पंखे की वजह से भी पसीने वगैरह बहुत ज़्यादा निकल रहे थे। गाइस मोबाइल रिपेयरिंग के लिए भी पीस वगैरह आए हुए थे। लिहाज से देख सकते हैं जैसे कि ये मोबाइल भी रिपेयरिंग होने के लिए आया था। बहुत ज़्यादा गंदी हालत थी इसकी, बहुत अच्छा पीस था ये। इसका पैनल वगैरह का लगाना था। गाइस देख सकते हैं पैनल वगैरह में लेकर आ गया था, अच्छी तरीके से इसका पैनल वगैरह छुपाना था। उसके बाद भाई ये पोक 4 आया हुआ था रिपेयर होने के लिए। इसकी रिपेयर कवर वगैरह ये सारी चीज़ें चेंज वगैरह करनी थी। तो गैस वीडियो करते हैं, अगर गैस वीडियो पसंद आ रही तो गैस लाइक शेयर कमेंट्स और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।